क्या नाम है आपका? मेरा नाम है मिंटू सेगी। है मिंटू। मिंटू। इनको जो है सर्वाइकल के में शोल्डर में पेन थे, शोल्डर ब्लेड में पेन था। शोल्डर ब्लेड से कब से पेन था ये आपके? मैं 2007 से। 2007 से प्रॉब्लम थी। हमने इनको कितनी सीटिंग दी हमने आपको? आपको 3 दिन यहाँ सेटिंग ली। 3 दिन सीटिंग में आपको ट्रीटमेंट देने के बाद आपको क्या रिलीफ मिला, बताइए जरा। मुझे तो बहुत अच्छा लगा और बहुत खुश भी लगा, क्योंकि मैं 1 साल से फॉलो करके आया है यहाँ। अच्छा अच्छा, 1 साल बहुत सारी और वीडियोस आप लोगों देखी। से मिल के भी बहुत खुश लगा। अच्छा अच्छा। और एक चीज़ ये बताइए कि आप है कहाँ से? मैं आसाम शिवसागर डिस्ट्रिक्ट से। आसाम से आए ट्रीटमेंट लेने के लिए। इनको शोल्डर ब्लेड में बहुत ज़्यादा दिक्कत थी, ये बहुत ज़्यादा पेन बता रहे थे। हमने इनको ट्रीटमेंट दिया 3 दिन हर में। रोज मैंने 1 मिनट भी दर्द नहीं छोड़ा है, हर रोज पीछे ही रहता है। हाँ हाँ। और जो बहुत सी सारी चीज़ें बताएंगे जो आपको करनी है, ठीक है।